आगे धीरे पता है खाता चला गया बाद में जल्दी हेलो बता दो
वर्षांनो कृपया लक्ष द्या. गाडी क्रमांक 1591 गोरखपुर जंक्शन यशवंतपूर सुपरफास्ट एक्सप्रेस प्लॅटफॉर्म क्रमांक गाड़ी क्रमांक 1591 गोरखपुर जंक्शन यशवंतपूर सुपरफास्ट एक्सप्रेस एक नंबर का
chain pulling. जबलपुर अराइविंग Gabi dan pilihan cantik kali nomor 1, 2, 3, 4, 5 nomornya dilalui dengan aksi
एक्सप्रेस गाड़ी कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर आ रही है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर 074।
फैन का दिक्कत कहाँ लगा? किधर लगा नहीं भाई? कैमरा थोड़ा जूम करके देखो। अरे देखा चीना का एक तो उसको लगाना है, वो भी जा रही है ना? मैं मेरा रूम लड़की लड़की आई है ना ठीक है, मेरा रूम है नुमा ना लड़की लड़की आई मजा लेता देखा वो कहा था एक पेज आएगी ना। सिया वाले हमारा वीडियो चलन देखा क्या करता है आ गया भैया